वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। वसीम अनवर, दूसरा टेस्ट है आपका। एक क्वेश्चन आपसे पूछना है, आप हमें ये बताएं कि कीबोर्ड को किसने इन्वेंट किया है। क्रिस्टोफर लैथम शोलिस। ठीक है, शाबाश। टाइप करना शुरू करें बेटा। आप जा रहे हैं बेटा? चले ठीक है, चले जाए। टेस्ट तो नहीं ना देना आज? चले ठीक है, चले जाए। क्या स्कोर है जी? 39। ओह बेटा, 39 तो इस हिसाब से आपका 40 से कम ही रह गया स्कोर, तो 15 नंबर इसके मिलेंगे। ठीक है जी, थैंक यू, थैंक यू।